हाँ जी किसान वीरों सारिਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਵਿੱਚ। ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤੇ ਨਾਲ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਘੰਟੀ ਦੇ ਬਟਨ ਉੱਪਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਲਓ ਬਾਈ ਜੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਜੀ ਆਪਣਾ ਹੈਲਪਲਾਈਨ ਨੰਬਰ ਕਰੋ ਨੋਟ 9041125222। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਜਾਂ ਖੇਤੀ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਨ ਸੇਲ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀਆਂ 2-4 ਫੋਟੋਆਂ ਤੇ ਉਸ ਬਾਰੇ ਬਣਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇਸ ਨੰਬਰ ਤੇ WhatsApp ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। Subscribe now and press the bell icon. ਸਵਰਾਜ 855 2013 ਮਾਡਲ ट्रैक्टर है ਤੇ 4 स्टार है, पावर स्टेयरिंग है ਤੇ ਆਲ ओरिजिनल है, फस्ट ओनर है, ਪੰਜਾਬ नंबर ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर सरहंद फतेहगढ़ साहब खड़े थे बाई वालों। इस ट्रैक्टर का प्राइस रखा गया 3,90,000। बाकी मौके पर लैस हो जाएगा। अगले टायर बिल्कुल नवे ने ते बैक है 45 पैसे। म्यूजिक सिस्टम भी नाल है ते मालक वीर का कॉन्टैक्ट नंबर 98 149 61 325 98 149 61 325। चरण 732 2017 मॉडल है ਤੇ ਪੇਟੀ ਬੰਦ ਇੰਜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਆਲ ਕਵੈਨ ओरिजिनल है, SMS ਵੀ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਟਾਇਰ ਪਏ 90 ਪੈਸੇ। ਫਸਟ ਪਾਰਟੀ ਨੇਮ ਹੈ ਤੇ ਮਾਲਕ ਵੀਰ ਕੋਲ ਇਸ ਕਮੈਨ ਦਾ ਰੇਟ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ 13,25,000। ਬਾਕੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਲੱਸ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਮਾਲਕ ਵੀਰ ਦਾ ਕੰਟੈਕਟ ਨੰਬਰ 94 173 03304 94 173 03304। विशाल 435 2016 मॉडल कंबाइन है ते पेटी बंद इंजन दे नाल है। पंजाब नंबर है ते आल कमैन ओरिजिनल है। 60 पैसे कमैन दे नाल दे टायर पे ने ते मालक वीर वालों इस कमैन का प्राइस रखा गया 17 लाख। बाकी मौके ते लस हो जाएगा। ते मालक वीर का कॉन्टैक्ट नंबर 82 840 27,000 82 840 27,000। कलसी 999 2009 मॉडल कंबाइन है ते पेटी बंद इंजन नाल है। नाल दे टायर पे ने कमैन दे 60 पैसे ते आल कमैन ओरिजिनल है। पंजाब नंबर है। फस्ट पार्टी दे कमैन नेम है ते बाई वालों इस कमैन का रेट रखा गया 8,15,000। बाकी मौके ते लैस हो जाएगा। ते मालक वीर का कॉन्टैक्ट नंबर 82 840 27,000 82 840 27,000। तुसीं इस नंबर ते कॉल करके मालक वीर ते कंबाइन खरीद सकते हो। बोलेरो SLX 2013 मॉडल है ते HR नंबर है। आल ओरिजिनल है ते गुड कंडीशन विच कार खड़ी है। 80-85 पैसे कार दे सारे टायर ने ते घट्टो टोहाना हरियाणा दे विच खड़ी है। ते बाई वालों इस कार का रेट रखा गया 4 लाख। बाकी मौके ते लैस हो जाएगा। मालक वीर का कॉन्टैक्ट नंबर 94 666 71 253 94 666 71 253। तुसीं इस नंबर ते कॉल करके मालक वीर ते कार खरीद सकते हो। विशाल 435 2010 मॉडल कंबाइन है ते समाना एरिया दे विच खड़ी है। HR नंबर है ते टायर पे ने कमैन दे 60 पैसे लोकल चली है ते पेटी बंद इंजन है। ते मालक वीर वालों इस कमैन का प्राइस रखा गया 10,60,000। बाकी मौके ते लैस हो जाएगा। ते मालक वीर का कॉन्टैक्ट नंबर 99 148 45 927 99 148 45 927। प्रीत 2011 मॉडल कंबाइन है ते आल ओरिजिनल है। 80-85 पैसे कमैन दे सारे टायर पे ने ते पेटी बंद इंजन दे नाल है। पंजाब नंबर है ते मालक वीर वालों इस कमैन का प्राइस रखा गया 11 लाख। बाकी मौके ते लैस हो जाएगा। यह कमैन तरन एरिया दे विच खड़ी है। ते मालक वीर का कॉन्टैक्ट नंबर 97 792 28 413 97 792 28 413। तुसीं इस नंबर ते कॉल करके मालक वीर ते कंबाइन खरीद सकते हो। Subscribe now and press the bell icon.